हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर सुरेंद्र कुमार। आई एम कंसल्टेंट इन फोर्टिस एस्कॉर्ट्स हॉस्पिटल फरीदाबाद। इस सीजन में बहुत कॉमन प्रॉब्लम आजकल हम फेस कर रहे हैं एलर्जी की। पेशेंट्स को नाक में इरिटेशन होती रहती है, आंखों में इरिटेशन होती रहती है, नाक से पानी गिरता रहता है, आंख से पानी गिरता रहता है, गला खराब रहता है, गले में भी खुजली चलती रहती है। ये सब सिम्टम्स है एलर्जिक राइनाइटिस के। आप ब्लड टेस्ट करवा के देखेंगे, आपका सीरम IgE लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा, आपका एब्सोल्यूट इओसिनोफिल काउंट बढ़े हुए मिलेंगे। सो अगर ऐसी कंडीशन आपके साथ है तो आप ENT एक्सपर्ट से मिलिए। आपको एंटी एलर्जिक मेडिसिन की जरूरत पड़ सकती है, आपको नेजल स्प्रे की जरूरत पड़ सकती है। एलर्जिक राइनाइटिस के लिए कुछ हमारे पास वैक्सीन भी हैं जो हम पेशेंट्स को यूजुअली देते हैं, उनके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। सो इस तरह की प्रॉब्लम्स का बहुत सिंपल सोल्यूशन है, आप मास्क लगा कर रहिए और एलर्जन पॉल्यूशन से दूर रहिए। धन्यवाद।